Hey guys, today I'm starting off this second day vlog on behalf of Neeraj, and we are heading towards our breakfast. And in our plan today, we are going to Dhanolti, which is just like a hill station surrounded and kept around this captivated snow mountains. And along with that, we'll do one Shakti Peeth, which is here in Uttarakhand by the name of Chankanda Mata Temple. We'll give you an update. Sit here. Bye bye. सो ब्रेकफास्ट के लिए हमने बूफे ऑलरेडी ऑप्ट कर रखा था, तो ये कुछ ऑप्शंस थे हमारे ब्रेकफास्ट में, लाइक यू कैन सी उपमा, आलू पूड़ी, वड़ा पाव, फ्रूट्स, एवरीथिंग वी हैड। बट मैंने वड़ा पाव, उपमा और सैंडविचेस लिए थे जो कि काफ़ी टेस्टी थे। अब गाइस हम आपको रेडी होके मिलते हैं। विल शो यू आवर OOTD फॉर द डे, व्हाट वी ऑल आर गोइंग टू डू। स्टे ट्यून्ड। So guys, we are leaving. I've given you my OOTD look, so let's head to Dhanolti now, and I'll show you around there. Stay tuned. So guys, हम ready हो चुके हैं, अब चलते हैं Dhanolti. What do you want to say for today? Are you excited? We are happy. See here, look at the camera. These are your comments only. These guys have nothing to say. They are never excited. I don't know why they are not showing their excitement. But the major concern for today, guys, is the weather is cloudy. धुंध हो गई है और सन भी नहीं है आया अभी तक. तो let's see. I think the temperature today यहाँ पे 10 to 12 degrees के बीच में है, तो ठंडा ही रहने वाला है और काफ़ी क्राउड है बिकॉज ऑफ द न्यू ईयर. सो इफ़ यू वांट टू बुक योर होटल्स इन एडवांस फॉर द न्यू ईयर्स, डू सो. और सबसे बड़ी मेजर प्रॉब्लम यहाँ पे है स्कूटी रेंट आउट की, वो हमें नहीं मिल रही क्योंकि क्राउड है बहुत ही ज़्यादा गाइस. सो वी आर गोइंग टू Dhanolti वाया आवर ओन कार ओनली, क्योंकि हमें स्कूटी तो मिली नहीं रेंट पे. और स्कूटी का रेंट दे आर चार्जिंग लाइक एनीथिंग, इतना महंगा चार्ज कर रहे हैं अभी. जो स्कूटी हमें 600 रुपये में मिलती थी, जस्ट बिकॉज ऑफ द सीजन दे आर चार्जिंग 1600 रुपीज़, विच इज़ टू एक्सपेंसिव फॉर एनी वन. सो डोंट गो फॉर दैट. जैसे ऐसे कुछ नज़ारे हैं यहाँ पे. देखो ये लेयरिंग पहाड़ों की कितनी अच्छी लग रही है. और वो वहाँ से हम आए हैं, जूम इट अ लिटिल बिट फॉर यू. इस रोड से आए हम, यहाँ से थोड़ा पहाड़ी रास्ता है, तो मेक श्योर कि यू ड्राइव केयरफुली और सिंगल लेन
गाइस वो है सुरकंडा माता का मंदिर और यहाँ नीचे से रोप वे जाता है ऊपर। अभी हम वहीं जाएंगे, मैं आपको दिखाता हूँ कैसा व्यू होने वाला है। बट मुझे ऐसा फील आ रहा है कि बहुत खतरनाक व्यू होने वाला है, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। गाइस यहाँ बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो गया है, तो इसीलिए हमें अपनी गाड़ी बहुत पीछे पार्क करके पैदल जाना पड़ रहा है रोप वे तक। एंड यहाँ से आई थिंक रोप वे का डिस्टेंस है 1 किलोमीटर। सो इट्स मतलब मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आप आ रहे हो तो स्कूटी लेके ही आना, क्योंकि 2 व्हीलर से आप फटाफट यहाँ से आराम से निकल के जा सकते हो। गाड़ियों का तो यहाँ लाइन लग गया है। रोक के पीछे नहीं जा रोक दो, 1 मिनट रोक लो, 1 मिनट रोक लो, वो आगे वाली निकलवा। गाइस देखो यहाँ का कंजेशन की हालत, यहाँ गाड़ी लेके मत आना प्लीज़। उधर भी सेम हाल है सर, भाई सेम हाल है। आप थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ, चलो ये देखो गाइस ऐसे चलता है रोप वे। ये धूप की वजह से, लाइटिंग की वजह से बड़ा अच्छा है। इसकी बनाऊंगी मैं जब अभी ये जाएगा ना यहाँ से। एक काम करते टाइम लैप्स बनाती हूँ ऊपर तक, आप बाकी शॉट्स ले लो। So here guys, while on the way back to our hotel, we were shooting the reel content here again. धुरंधर के सॉन्ग पे हमने ये ऑलरेडी देखी थी रील्स, तो हम वही कर रहे थे। और पीछे बैकड्रॉप देखो कितना सुंदर आ रहा है, सनसेट हो रहा था। So here we were taking out the final shot। और ये रील आप हमारे इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं, सर्च ट्रैवलर नीरज, and you will get it there। वो ऑन कर दिया मैंने। थोड़ा सा गैप देना, सनलाइट मैं पता क्या 1 2 3 4 लेफ्ट। आप फ्रेम में आओ, फ्रेम में नहीं चलो पीछे जाओ। करते रहो चलो फिर से करो। 1 2 3 गो। 1 2 3 4 5 बस ठीक है। थैंक यू। हमने वो कैसे करना है डांस वाली वीडियो और ये देखी है नेक्स्ट डे कल। So guys, we have just come back from Surkanda Devi temple and वहाँ पे हमारे साथ एक ट्रेजेडी हो गई है, which was we parked our cars on the road and when we came back we found out that
गाड़ी में चोरी हो गई थी, शीशा तोड़ दिया किसी ने और उसमें कैश पड़ा था अराउंड 14,000, वो भी गया। Guys, now we are having our bonfire setup, so we are going for that on the roof. So I will show you that as well, the terrace and everything. So stay tuned. ये रखे हैं जला भी करनी है वाह। गाइस ये है कुछ इनका ऐसा टेरेस और आग इन्होंने अभी तक लगाई नहीं, पता नहीं क्यों नहीं लगाई। गाइस ठंड और आग मतलब डेडली कॉम्बिनेशन है ये। और ये रहे हमारे लोग एंड वी आर एंजॉयिंग द बॉनफायर यार। बस काफी है। स्पेक्टेकुलर, बहुत ही मजा आया। एक बार जल जाइए ना देना अपने गाइस मजे आ गए मजे। उसी में बस नॉन वेज वालों की ये पहले रिकॉर्ड ठंडा हो गया। टाइम लैप्स बना दूं। अभी हम गाने अरे उसमें गाना लगाना, पीछे गाने गाऊंगा क्या आएगा? नहीं भाई मैं खा रहा हूँ, मेरा है ना। नहीं बात पता क्या हुई, इसने मुझे दे दिया गिटार बचपन से शौक था। तो मुझे इनको उसमें क्या शौक थे बचपन से किसने बोला? मैंने तबले बजाए थे। मैंने क्या म्यूजिक नहीं बजाया। अब मैंने मम्मी बोला मम्मी राहिल को बहुत शौक है तबले टुबले का। सुनो तो सही, मेरे भाई को बोल सुनो तो कॉम्बो सही। बजाता मैंने था। बोलती मुझे हारमोनियम दे। मम्मी ने क्या पढ़ा दिया, उन्हें छोटा सा कैसियो टाइप का आता है जो प्लेस पे बजाते, उससे क्या बजना है, करते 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 ऐसे थोड़ा शौक बढ़ गया। उसको मैंने बताया मैं गिटार में टाइम लैप्स पे लगा। बर्थडे था तो मतलब बर्थडे आने ही वाला था, तो आने वाला था तो इसलिए क्या मुझसे चल कोई करो जो है गुजारा करो। So that was it for day 2 and tomorrow we'll be going back. So good night guys. And do like, subscribe and if you like this video so hype.